क्यों रो रहे हो आप लोग? क्या हो गया? हाँ, बच्चे क्यों रो रहे हैं? चलो देखते हैं बच्चे रो क्यों रहे हैं। अरे बाप रे बाप, ये क्या? ये तो बच्चों को गाड़ी के ऊपर सारे ये जानवर आ गए हैं। हाँ, चलो अभी फटाक से किसी की मदद लेके आते हैं और इन सबको मार के भगाएंगे। हाँ, चलो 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 चलो। अरे हल्क भाई साहब, आपकी मदद चाहिए यार। यहाँ पे कुछ पालतू जानवर आ गए हैं, ज़रा इनको मारोगे? नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊँगा। हर बार तुम यही रीज़न दे के उसके बाद हमको मारो भगाते हो। नहीं नहीं यार, अभी बार ऐसा नहीं करूँगा। चलो ना थोड़ा, आओ ना। चलो ठीक है, चलता हूँ। आ जाओ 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 आ जाओ। हे हे हाँ, हे हाँ। इधर भी इधर भी इधर भी इधर भी। ये बहुत भारी है, अरे बहुत भारी है। हो मेरे से नहीं हो पाएगा यार, तेरा और किसी को बुलाओ। हाँ चलो, किसी को और लेके आओ साथ में। मैं थक गया हूँ, मुझे आराम की ज़रूरत है। ठीक है, चलो अभी आपको बैठा देता हूँ यहाँ पे। आप यहाँ पे आराम करो। आयरन मैन आप आ जाओ यार, थोड़ा हेल्प करो यार बच्चों का। चलो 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 आयरन मैन, चलो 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 चलो। देखो यहाँ पे ऐसा आया, रुको अभी मार देता हूँ। ये ठिस्सुम, नहीं मरा क्या? ये ठिस्सुम, देखो कैसे पैर में फंसा रखा हूँ। इसका तो मैं ऐसे पटक दूंगा। ये ठिस्सुम, पटक दिया ना, देखो। अभी इसको मारता हूँ। ये ठिस्सुम, सब लोग को मार दिया। बच्चे अभी आप लोग खुश हो? हाँ, बहुत खुश हैं, बहुत खुश हैं। मज़ा आया मज़ा आया। एक काम करता हूँ, फटाफट अभी यहाँ पे लेके आता हूँ मैं वो ट्रैक्टर, इसमें सारे जानवरों को भर के फेंक देता हूँ। थैंक यू आयरन मैन, थैंक यू। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हम लोगों को बचाया। थैंक यू आयरन मैन, थैंक यू। चलो आपको अपनी जगह पे बैठा देते हैं। यहाँ पे आयरन मैन आराम करो। और सुपर हीरो लोग, अभी आप लोग का भी काम है, अभी आप लोग को बुलाएंगे। ठीक है, चलो फटाफट ट्रक लेके आते हैं और इनको जंगल में फेंकते हैं हम लोग। ये हमारी रही ट्रक, ये ट्रक है। अभी जितने भी जानवर हैं उनको फटाफट भरेंगे। ये इधर, ये इधर, ये इधर और ये इधर। ओहो हो, ये ट्रक के नीचे आ गया था। चलो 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 चलो। अभी इन लोगों को हम ऐसे निकालेंगे और जंगल में फेंक देंगे। ये है, देखो जंगल, यहाँ पे जंगली जानवर हैं, यहीं पे लोग को फेंक दिया हूँ। ठीक है, चलो। तो बेबी अभी आपको अच्छा लग रहा है? हाँ, हमको बहुत अच्छा लग रहा है। एक काम करता हूँ, ये सारी गाड़ी अभी साइड में कर देता हूँ, फिर आप लोग को घूमने लेके चलता हूँ। हाँ चलो बच्चों, अभी हम लोग चलते हैं घूमने। आप इधर बैठ जाओ, आप इधर बैठ जाओ। रुको, अच्छा दोनों को आगे पीछे बैठाता हूँ। हाँ ठीक है, अभी चलो। अभी हम लोग ये रास्ते से चलेंगे। अरे ये क्या, ये क्या? यहाँ पे तो गाय को इन सब लोगों ने घेर रखा है। हाँ, आपने भी घेरा है। ओह भाई साहब, आपने भी घेर रखा है, आपने भी घेर रखा है, आपने घेर रखा है। ये तो बहुत गलत बात है, बहुत गंदे हो आप लोग। चलो अभी तुरंत आप लोग को, हाँ छोड़ो, ये इसको जाने दो, मार के भगाता हूँ। ओके, अभी क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ? रुको, हम एक बंदूक लेके आते हैं। अरे ओ मेरा करो बत्तख भाई साहब, थोड़ी आपकी एक गन चाहिए थी, ले जाओ बट वापस कर देना। ठीक है, लेके जाता हूँ। हाँ थैंक यू थैंक यू। चलो अभी इन लोगों को यहाँ पे मार के भगाता हूँ। किसुम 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 किसुम। आप अभी गौ माता, आप यहाँ पे तुरंत जा सकते हैं। अब जाओ यहाँ पे लोगों के साथ खेलो। हाँ, अभी ये लोगों को हम लोग जंगल में फेंक देते हैं। चलो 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 और चलो, आप लोग जाओ जंगल की तरफ जाओ।
बहुत बहुत धन्यवाद मेढक भाई और बत्तख भाई। हाँ, आप लोगों को देखो बंदूक हमने वहाँ पे रख दिया। अभी हम लोग बच्चे को घुमाने लेके जा रहे हैं। अरे ये क्या, आप लोग रो क्यों रहे हो? अरे ये क्या, भूख लगी है आप लोग को? चलो कोई बात नहीं, वेरी नाइस। ओ हो, चलो हम लोग चलेंगे दुकान पे। चलो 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 चलो। यहाँ पे ये देखो, ये एक दुकान है भाई साहब का। यहाँ पे क्या चाहिए आप ले सकते हो। अरे ओ भाई साहब, आपके सारे सामान कहाँ गए? अरे भाई, कल मेढक और ये सब लोग आए थे ना, हाथी लोग, पूरा सामान हमारा खा गए। ऐसा क्या? चलो कोई बात नहीं है, हमारे बेबी के लिए थोड़ा सामान दे दो, पैसे लगेंगे। अरे कोई बात नहीं, हम आपको पैसे दे रहे हैं ना, ये लो पैसे, दुकान में रख दो। ठीक है दुकान में रख दे रहे हैं। चलो बेबी, आपके लिए मंच ले रहे हैं हम। और ये 2 पल्स बचा है, पल्स ले रहे हैं हम। उसके बाद ये कुरकुरे ले रहे हैं हम। चलो अभी ये भी चाहिए आपको, ये पूरा ले लो। जो पैसा बचेगा हम बाद में इनको दे देंगे। चलो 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 चलो। ओहो, लग रहा है आप सामान में आप लोग दब गए हो। हाँ, कोई बात नहीं बेबी, आप इधर बैठ जाओ, आप इधर बैठ जाओ। ये लो सामान लो, ये ले बेबी आप सामान लो, ये लो बेबी आप सामान लो, ये आप सामान लो। अभी पूरा आप लोग खाओ मस्त से और खुश हो जाओ। फटाफट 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 खा लो, फटाफट खा लो। अरे बच्चों, इतना जल्दी आप लोगों ने खा लिया? चलो ठीक है, अभी आप लोग को लेके चलते हैं आज सफ़र कराने ट्रेन का। ठीक है, चलो ट्रेन दिखाते हैं कैसे चलती है। आप बैठ जाओ, हाँ आप भी बैठ जाओ ऐसे। अरे यहाँ पे तो इतना अच्छा बना है। चलो चलो ट्रेन चालू हो जाओ, चलो ट्रेन चालू हो जाओ। ये देखो, अरे बाप रे बाप, ये देखो बच्चे, ये देखो बच्चे, आप इधर बैठ जाओ। देखो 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 ट्रेन कैसे चल रही है। अरे बाप रे बाप, अरे बाप रे बाप, ओ हो, ये क्या एक्सीडेंट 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 एक्सीडेंट। ये देखो कौन आ गया बीच में, कौन आ गया बीच में, कौन आ गया बीच में। ओहो हो, मगरमच्छ। अभी हम बहुत घूम लिए, हमको हमारी मम्मा के पास जाना है। कोई बात नहीं, चलो आपकी मम्मा के पास लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। ये देखो तुम्हारी मम्मा तो फ़ोन में बात कर रही हैं। हाँ आओ तुम्हारी मम्मा के पास, चलो छोड़ देते हैं। चलो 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 चलो। अरे आप अपने बच्चों का ध्यान रखो, ऐसे छोड़ देते हो, जानवर वगैरह परेशान करते हैं। नहीं छोड़ी नहीं थी, एक्चुअली क्या हुआ, खेलते खेलते पहुंच गए होंगे जानवर के पास। अरे ठीक है, फ़ोन में कम बात क्या करूँ। हाँ बच्चों को ध्यान दो, ठीक है, ओके, बाय बाय।